मानवता दे सच्चे सतगुरु धन धन गुरु नानक पातशाह जी तिन्हां दे प्यार विच बैठे सतसंगी जन वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतह। ज्ञान दाता 24 घंटे ज्ञान वंड है, जिवें चंदन दा रुख है उसदा सुभा सुगंध वंडना है, वंड वो कदी सुगंध वंडन तो इनकार नहीं करता। हाँ, लैण वालियां दे विच कमी जड़ी है वो रहिंदी है, उहदा गुण है चंदन दा, वो गुण निरंतर जड़ा है वो चल रहा है। गुरु ज्ञान दा स्वरूप ने, वो हर वेले हर कड़ी हर छिन उस ज्ञान नू संसार दी झोली च पा, वो जो ज्ञान गुरदेव पिता जी संसार दी झोली च पाउंदे ने लैंदा कौन है? जिसके मस्तक पाग है, जिसके मस्तक पाग है। आमतौर पर एक बड़ा प्यारा जहा मुहावरा जहां तुकबंदी जोड़ी हुई है, पागहीन को ना मिले, पली वस्तु को भोग। जे भाग नहीं है तो भली वस्तु का जो भोग है रस वो नहीं मिलता। अच मैता कल्याण दास जी ने अपने अंदर जो माया का पर्दा पासे होया, उन्होंने अपने अंदर एक जिज्ञासु देखी, जिज्ञासु ज्ञान की प्यास वाली रूह, जिज्ञासु जिदे अंदर अपने अंदर उतरन की जिहड़ी अवस्था पैदा हो गई, अपने आप नूं जानन दी, चीनन दी, वेखन दी कि मैं कौन हाँ, मेरी की असलियत है, मैनूं इह जीवन बख्शनहार कौन ने, इहदे अंदर जिज्ञासुपन आ गया, जानन की इच्छा वाली अवस्था आ गई, अपने आपे नूं खोजन की अवस्था आ गई। इस अवस्था ने मैता कल्याण दास जी के अंदर वो बाप वाली जिहड़ी हदबंदी सी जो माया नाल जुड़ के बजदी है वो पासे हो गई, ते हुण मैता कल्याण दास जी की देखते हैं कि मैं तो जिज्ञासु हूँ, मैनूं तो ज्ञान की लोड़ है। तो ज्ञान देने वाली जिहड़ी हस्ती है वो तो धन गुरु नानक साहब जी हैं। मैं तो किसी भुलेखे थले रहा, पर्दे थले रहा, मेरी बुद्धि उत्ते तो माया का गलबा पिया रहा, मैं गुरु नानक सच्चे पातशाह जी नूं जान ही नहीं सकिया, पछाण ही नहीं सकिया। इन्हां नूं मैं अपना पुत्र समझ के मैं विहार किया, पुत्र चुम के इन्हां नाल मैं वर्तना चीता, मैं तो मेरी तो बहुत वड्डी कमजोरी रही है। अज यह अवस्था जो बन गई मैता कल्याण दास जी की, तो मैता कल्याण दास जी धन धन गुरु नानक सच्चे पातशाह के सन्मुख बोल पेंदे कि मैं तो तेन अपना पुत्र करके ही जानता रहा, मैं तो जो तुसी हो मैं उस तन वेख ही नहीं सकिया, समझ नहीं सकिया, तुसी जिस अवस्था के मालक हो, जो कोई तुहाडे उत्ते रब्बी न्याय रब्बी कृपा कृपालता बख्शिश है, मैं तो देखे नहीं, मैं तो ताड़े सामने
अपने आपे नूं जग्यासू दे तौर ते पैदा करके मैं रख के मैं तुहाडे को ज्ञान लैण वाली अवस्था च गया ही नहीं। इस मेरी बहुत वड्डी कमी है, इस मेरी बहुत वड्डी घाट है। हुण तुसीं मेरे ते तुठो, कृपा करो, मैनू जिंदगी दा असली बोध करवा दिओ, मैनू जिंदगी दा असली ज्ञान दे दिओ, जिंदगी दी समझ पै जाए। हुण धन गुरु नानक सच्चे पातशाह ने बचन वरते बाणी च, नाम न जानिया राम का नाम न जानिया राम का मूड़े पेर पाशे पुछताए रे। ये माया दे प्रभाव थले जिंदगी दे सच तो टुट के मूड़ बन गए, मूर्ख बन गए प्राणी। तू परमात्मा जी दे नाम नू जाने नहीं, उन्हां दे हुक्म दी पहचान ही नहीं की, ना पहचानण करके तू मूड़ बन गया। तेनू पछतावा करना पेगा, क्योंकि जिन वक्त अगे निकल जाएगा फिर बंदा हाथ मलदा है। बचपन बीत गया बेसमझी विच, जवानी बीत गई मोह माया ममता विच, बुढ़ापा आ गया। अज बुढ़ापे विच कोई बंदा कवे मैं बच्चियां वाली ताकत दा समर्था दा वारस बन जावां, तो कल्पना तो कर सकते हैं, पर उस वास्ते जाया नहीं जा सकता। हुण मैथा कल्याण दास जी दे अंदर एडा वड्डा अज वाहिगुरु की कृपा नाल परिवर्तन आ गया। उन्हां नूं अपनी बीती जिंदगी का पश्चाताप होना शुरू हो गया। एक ही हो गया, मैं जान ही नहीं सकिया, मैं पहचान ही नहीं सकिया। इतने रब दा रूप ने, इत गुरु ने, महागुरु ने, ज्ञानी ने, महाज्ञानी ने। हुण मैथा कल्याण दास जी अपने आपे नूं उस अवस्था च वेखण दी कोशिश कर रहे ने, जिहड़ी अवस्था पहलां नहीं सी, अज पैदा होई है, हुणे पैदा होई है। गुरदेव ने मेहर करके उस अवस्था नूं जन्म दित्ता है। ते धन गुरु नानक सच्चे पातशाह दे ज्ञान दे प्यारे प्यारे शब्द जिहड़े आपां दुहरा रहे हां, नाम न जानिया राम का मूड़े फिर पाशे पुछताए रे। मूड़ तो पावे अज्ञानी, बेसमझ, जिन्हें जिंदगी का बहुत अमीर हिस्सा जिंदगी दे मकसद जाने तो बगैर ही गुजार ले, मूड़ा बन गया, मूर्ख हो गया। तो मूर्ख का खलोता होया माया च पकड़े सोता, की कहते, मूर्ख जाने अपने धियां पुत संजो। वो मूर्खता दे विच खलोता होया मनुख जिहड़ा है अपने कुटुंब दे नाल, अपने जीआ जंत नाल जुड़ जांदा ते अपने समझ के उत्थे जिहड़ा है अटक जांदा है। हुण धन गुरु नानक सच्चे पातशाह की कृपा हो गई, नदरे करम होगी मैथा कल्याण दास जी दे अंदर, हुण नवी सूरत ने जन्म ले लिया। अंदरों मन ते लगी हुई मैल जिहड़ी सी, जिहड़ा पर्दा पिया होया सी, वह पर्दा जिहड़ा सी उतरन दा होया आपां देख रहे हाँ। बहुत वड्डा परिवर्तन गुरु नानक सच्चे पातशाह दी रहमत दे नाल पिता जी दी जिंदगी विच आया। इन्हें सेवा प्रवान कर देनी, पुलना ली माफी बख्शनी, सारे अदब नाल फतेह बुलाओ। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी का।